हमेशा मैं और हमारी नादर टोली की जो टीम है हमेशा आपकी खिदमत में हाजिर रहेंगे। थैंक यू वेरी मच। मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ और मुख्तसर में बताता हूँ, खास करके नईम भाई भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए कि जिस तरह ये रोड का काम की शुरुआत की गई, सबसे पहले तो रोड के अंदर जो इलीगल काम भी किया गया, इसके अंदर बोगस भी काम किया गया, जिसमें अकबर पठान ने भी अपनी राय रखे थे। और उसके बाद PWD की जानिब से जिस तरह एक काम को अंजाम दिया गया, उसके बाद बीच में बताया गया कि ये काम को पोस्टपोन कर दिया था और बताए कि ये काम को हम जो है तो यहाँ पर बजट नहीं होने की वजह से इसका काम को स्थगित करके रोक देते अभी। फिर उसके बाद जब मेरी PWD से बातचीत हुई, उसके बाद MLA साहब अमर राजूरकर से बात हुई तो उन्होंने बताया कि भाई ये काम को जो है तो बजट नहीं है। मैंने जब उनसे सवाल करा, सर जब बजट नहीं है तो